जंगल के बीचों बीच तोता राजा का बड़ा सा महल था। सारे जानवर उसके नौकर थे। एक दिन राजा ने कहा, मुझे मीठा पानी चाहिए। सारे जानवर, हाथी, बंदर, हिरन और खरगोश मिलकर कुआं खोदने लगे। सूरज तप रहा था, लेकिन कोई थका नहीं। कुआं खुद गया, पानी निकल आया, सब खुश हो गए। हर सुबह जानवर उस कुएं से पानी भरकर तोता राजा के महल में ले जाते। तोता राजा ने सबको इनाम दिया और बोला, जो मिल